मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Oppo Reno 13 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। सिम 1 और सिम 2 यहाँ पे शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रही है तो उसे सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पे प्रॉब्लम है तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक करिए। फिर दोस्तों ऑटो सेलेक्ट आपको कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, फिर ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। और ऑटो सेलेक्ट को आपने जो ऑफ किया है तो इसे ऑन करिए। ऑन करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए, रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन दिया गया है तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद कॉल लगाने पर आवाज़ जाने लगेगी।